स्वेतू बकरी और टुनी चिड़िया में गहरी दोस्ती थी। स्वेतू बकरी पेड़ में घर बनाकर रहती थी और चिड़िया पेड़ के ऊपर घर बनाकर रहती थी। दोनों में गहरी दोस्ती थी। दोनों मुश्किल समय में एक दूसरे की मदद करते थे। स्वेतू, मैं अपने बच्चों के लिए दाना लेने जा रही हूँ। मैं आपके लिए हरी हरी घास की खोज करके लेकर आऊँगी और आप मेरे बच्चों का ध्यान रखना। मेरी दोस्त, आप निश्चिंत होकर जाइए। मैं आपके बच्चों का ध्यान अच्छे से रखूँगी। चिड़िया दाना लेने चली जाती है। उसी जंगल में एक दुष्ट लोमड़ भी रहता था जो किसी भी तरह स्वेतू बकरी को खाना चाहता था, लेकिन बकरी उस लोमड़ की बात में नहीं आती है। हटो हटो, मेरे पास चाकू भी है। अगर तुम मेरे पास आए तो मैं तुम्हें चाकू से मार दूंगी। अरे अरे स्वेतू, तुम तो डर गई। मैं तो तुम्हें ये बताने आया था कि मेरे घर के पास हरी हरी घास है। अगर हरी घास खाने का मन है तो मेरे साथ आओ। इकट्ठा खाएंगे, पिएंगे और बहुत मौज मस्ती करेंगे। मैं तेरी इन बातों में आने वाली नहीं हूँ। जाओ और यहाँ से भाग जाओ। निराश होकर लोमड़ वहाँ से चला जाता है। थोड़ी ही देर बाद चिड़िया भी अपने बच्चों के लिए दाना लेकर आ जाती है। स्वेतू बकरी, आज मैंने तुम्हारे लिए हरी हरी घास ढूंढी है। जाओ, तुम जल्दी से जाओ, झरने के पास जाओ। वहाँ बहुत हरी भरी घास है। मुझे भी बहुत भूख लगी है। मैं जा रही हूँ, तुम मेरे घर का ध्यान रखना। बकरी हरी हरी घास खाने के लिए चली जाती है और चिड़िया उसके घर का ध्यान रखने लगती है। स्वेतू लगता है। लोमड़ कौवों से कहता है, मैं तुम्हें अंगूर दूंगा अगर तुम मुझे मेरा एक काम करो तो। अंगूर? वो तो मेरी पत्नी के फेवरेट है, कौवा कहता है, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना पड़ेगा। कैसा काम? कौवा पूछता है। तुम स्वेतू बकरी को मेरे पास लेकर आओ। अरे बस इतना सा काम? ये तो मेरे बाएं हाथ का काम है। ऐसा कहकर कौवा दूसरे दिन जब बकरी के घास खा रही होती है तो कौवा और कौवी दोनों बकरी के पास जाते हैं। स्वेतू, तुम कितनी सुंदर हो। मेरा नाम स्वेतू है, तुम्हारा नाम स्वेतू है। तुम्हारी पड़ोसन से हमने तुम्हारा नाम पूछा था, चिड़िया। हमने तुम्हारी पड़ोसन चिड़िया से कितनी बार कहा कि स्वेतू से हमारी दोस्ती करा दो, पर वह हर बार कहती कि वो तो बहुत गंदी बकरी है, वो तो बहुत बुरी बकरी है। लेकिन तुम तो कितनी सुंदर हो स्वेतू। बार बार कौवा और कौवी उसे झूठ कहते हैं, लेकिन मैं तो उसे ऐसा कभी नहीं कहती हूँ। हाँ, वो तुम्हें नौकर बनाकर रखना चाहती है, बकरी को कौवा और कौवी कहते हैं। तुम तो इस जंगल में सबसे सुंदर बकरी हो। कोई पक्षी ना तो तुम्हारे जैसा है और ना ही कोई पशु तुम्हारे जैसा है। चिड़िया तुम्हें हमेशा अपना नौकर बनाकर रखना चाहती है। वो नहीं चाहती कि सबको मालूम हो कि स्वेतू बकरी कितनी सुंदर है। मैं अब क्या करूं? स्वेतू कहती है, तुम हमारे घर के पास आकर अपना घर बना लो, वहाँ रहने लग जाओ। हम तुम्हें अंगूर और खरबूजा भी देंगे। स्वेतू ऐसा ही करती है। वो अपना सामान बांधकर वहाँ से जाने के लिए तैयार हो जाती है, तो चिड़िया के बार बार पूछने पर भी वह कुछ नहीं बताती है। चिड़िया पूछती है, स्वेतू तुम कहाँ जा रही हो? लेकिन वो कुछ नहीं बताती है। अब स्वेतू अपना सामान लेकर कौवों के साथ रहने चली जाती है। अब वहाँ उसे अंगूर दे देते हैं और स्वेतू अंगूर देखकर बहुत खुश हो जाती है और कौवे उससे कहते हैं कि अगर तुम्हें मीठे खरबूजे खाने हो तो हमारे साथ कल सुबह चलना।
श्वेतू बकरी खरबूजे का नाम सुनकर बहुत खुश हो जाती है और पूरी रात सोचती है। दूसरे दिन बकरी कौवों के साथ चली जाती है और उसे वे कौवे लोमड़ के घर के पास ले जाते हैं और वहाँ पर उसे कुछ अंगूर दे देते हैं और कहते हैं कि तुम ये अंगूर खा लो, फिर हम खरबूजा खाने चलेंगे। अब बकरी बड़े मज़े से अंगूर खाने लगती है और लोमड़ी उसे पीछे से आकर पकड़ लेती है और उसे मार डालती है। अब श्वेतू को चिड़िया की बात याद आती है कि हर कोई आपका दोस्त नहीं होता।